क्लास खत्म करने के बाद मेरे को लगती है भूख, तो मैं घर जाते जाते मैक्सिमम बेकरी आती है सामने से, तो फिर मैं ले लेती हूँ ये अपना प्यारा मीठा मीठा, इसका नाम मैं भूल चुकी हूँ, सच बता रही हूँ। और फिर मुझे कोरियन स्पाइसी नूडल्स खानी थी, लेकिन इसके जो मसाले होते हैं ना, ये मुझसे खाए नहीं जाते क्योंकि इतनी स्पाइसी होती है ना कि भाई तुम्हें रोना आ जाता है। इसलिए मैंने सिर्फ मैगी मसाला डाला क्योंकि मेरे घर पे स्टॉक पड़ा था। लेकिन मेरे साथ स्कैम ये हुआ कि पता है नूडल में ना बिल्कुल भी मसाला चढ़ा ही नहीं जैसे मैगी में चढ़ती है, सिर्फ सूप में मसाला था और इतना स्पाइसी था कि भाई मजा ही आ गया था। लेकिन मेरे आंसू आ गए थे और मैं साथ साथ लेमन टी भी पीती और मैं के ड्रामा भी देख रही थी, तो बड़ा ही मजा आ रहा था। और उसके बाद मैं फाइनली खाती हूँ जो मैं लेकर आई थी। ये मुझे करीबन $17 का पड़ा था, जो कि 170 रुपीज हुए अप्रोक्सीमेटली।